रीज़न ये है कि आप लोगों ने अपना काम टाइमली किया और आप लोगों ने अपना काम सेफली किया। साइड के अंदर छोटे मोटे जो हादसे होते हैं, छोटे मोटे इंसिडेंट होते रहते हैं, लेकिन आप लोगों ने कोशिश करनी है कि कोई भी किसी किस्म का ऐसा इंसिडेंट आपको ना हो कि तो आपकी जान को ज़्यादा नुकसान हो जाए। ठीक है, आप लोग सेफ रहोगे, आपका काम ठीक रहेगा। आप लोग सेफ हो, आप अपने बच्चों के लिए रोज़ी कमा सकते हो। ठीक है, बाकी आप लोग ये सोचें एक इंटरनेशनल सिटी के अंदर बैठते हो, आपको पता है दुबई, इसमें दुनिया के 206 मुल्कों के लोग यहाँ पे रहते हैं। ठीक है, तो आप लोगों ने जब भी यहाँ पे काम करना है तो यहाँ के स्टैंडर्ड को फॉलो करना है कि यहाँ पे किस स्टैंडर्ड में काम कर रहा है। ठीक है, तो कोशिश करनी है कि अपने आप को इम्प्रूव करें। हम लोगों ने ये जो टी शर्ट आपके लिए डिज़ाइन किया, इसके ऊपर ये जो कुछ लिखा, वो लिखने की ये वजह थी, हालांकि ये बगैर लिखे सादी शर्ट भी बन सकती थी। ठीक है, ये लिखने की ये वजह थी कि आपको आपके डिपार्टमेंट के अंदर इस्तेमाल होने वाली चीज़ों का पता हो कि आपके डिपार्टमेंट में कौन कौन सी चीज़ें यूज़ हो रही हैं। मैं आप यकीन करें, आप में से आधे लोगों की जिनको नहीं पता कि ये इनमें से कौन कौन सी चीज़ें कहाँ पे यूज़ होती है। ठीक है, अब आप डेली शर्ट पहनोगे, हफ्ते बाद पहनोगे, महीने बाद पहनोगे, एटलीस्ट आपको रिमाइंड होगा कि ये चीज़ें हमारे फील्ड वाटर पैकिंग सिस्टम के अंदर यूज़ होती हैं। ठीक है, तो कभी भी काम जब आप करने के लिए साइट के ऊपर आते हो ना, तो कोशिश करो कि रोज़ाना कुछ ना कुछ सीख के जाओ। ठीक है, अपने आप को लेबर माइंड में नहीं लेके आओ कि मैंने आना है, झाड़ी लगानी है, चले जाना है, और मैंने काम बताना है वही करना है, उसके अलावा कुछ नहीं करना। आप लोगों ने अपने ज़हन को ग्रो करना है। ठीक है, आप लोगों ने खुद अपना टास्क सेट करना है कि मैंने फलां काम अपनी देर के अंदर खत्म करना है। ठीक है, ताकि मेरा सुपरवाइजर और मैं सुपर है या नहीं, लेकिन मैंने अपना टारगेट कंप्लीट करना है। जब आप अपना ये टारगेट अचीव करना शुरू करेंगे तो फिर आप कभी चार्जर, कभी फोरमैन, कभी सुपरवाइजर बनेंगे। ठीक है, अगर आप अपना टारगेट फोकस करके नहीं चलेंगे तो आप सारी जिंदगी यहीं पे रहेंगे। तो कोशिश करें जब भी साइट पे आए अपना एक टारगेट सेट करके आए कि मैं साइट पे जा रहा हूँ, मुझे कोई बंदा ये ना कहे कि तुमने ये काम क्यों नहीं किया। ठीक है, या मुझे कोई बंदा ये ना कहे कि तुमने यहाँ पे टेप सही नहीं लगाई, तुमने यहाँ पे वेल्डिंग सही नहीं की, तुमने यहाँ पे ये काम गलत कर दिया। ठीक है, कोशिश करें अपनी तरफ से बेस्ट देने की कोशिश करें। क्लियर है?